हेलो फ्रेंड्स, कीप स्टडिंग में आप लोगों का एक बार फिर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने जनरल नॉलेज की सीरीज में कुछ नए क्वेश्चंस ऐड करेंगे। आज कुछ और क्वेश्चंस हैं जो रेगुलरली एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं फ्यूचर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज हम उन क्वेश्चंस को स्टडी करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज के कुछ क्वेश्चंस को। चलिए, तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हु लेड द फाउंडेशन ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी इन इंडिया। भारत में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की नींव रखने वाले व्यक्ति कौन थे? ठीक है, तो कौन थे भाई? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा विक्रम साराभाई। विक्रम साराभाई ने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की नींव रखी थी भारत में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विच स्टेट कैपिटल इन इंडिया वॉज डिजाइंड बाय ली कॉर्बूजिए द फ्रेंच आर्किटेक्ट। ठीक है, किस भारतीय राज्य की राजधानी को फ्रेंच आर्किटेक्ट ली कॉर्बूजिए द्वारा डिजाइन किया गया है? ठीक है, तो ये किया गया है किसको? चंडीगढ़ को। ठीक है, इन्होंने चंडीगढ़ को डिजाइन किया था। ओके, हमारा अगला क्वेश्चन है, इन विच ऑफ दीज टाउन्स डू द रिवर्स अलकनंदा एंड भागीरथी मर्ज टू फॉर्म द रिवर गंगा। निम्न में से किस नगर में अलकनंदा व भागीरथी नदियां गंगा नदी के निर्माण के लिए विलय करती हैं? तो ये करती हैं, सबको पता है, देवप्रयाग में। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी दोनों मिल जाती हैं और यहीं से गंगा नदी की शुरुआत मानी जाती है। ठीक है, चलिए नाउ यहाँ पे बोला गया है, महत्व के आधार पर नागरिक सम्मानों को उनके आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। आरोही क्रम मतलब असेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में मतलब असेंडिंग ऑर्डर क्या हो जाएगा इन अवार्ड्स का भाई? ये हो जाएगा पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न। ठीक है, भारत रत्न हमारे देश का सबसे बड़ा पुरस्कार है, इसलिए वो सबसे आखिरी में आएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। चलिए, कई बार ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अगर हम बात करें इन 4 अवार्ड्स की, तो इसमें सबसे बड़ा अवार्ड है भारत रत्न, उसके बाद है पद्म विभूषण, उसके बाद आता है पद्म भूषण और बाद में आता है पद्म श्री। ठीक है, चलिए, नियर विच मॉन्यूमेंट विल यू फाइंड द आयरन पिलर। ठीक है, क्या पूछ रहा है ये? किस स्मारक के पास आपको लौह स्तंभ मिलेगा? तो ये आपको मिलता है कुतुब मीनार के पास। कहाँ मिलता है? कुतुब मीनार के पास। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पूछ रहा है, अल-बेरूनी किसके शासन की अवधि में एक इतिहासकार थे? ठीक है, अल-बेरूनी वॉज अ हिस्टोरियन ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ, ये थे महमूद गजनवी के टाइम पे। किसके टाइम पे थे? महमूद गजनी के टाइम पे। ओके, नेक्स्ट, द टू कैंपेनियंस ऑफ भगत सिंह हु वर हैंग्ड विद हिम। ठीक है, वे कौन से दो व्यक्ति थे जिन्हें भगत सिंह के साथ फांसी दी गई थी? ठीक है, ये कौन थे? ये थे भाई राजगुरु और सुखदेव। ठीक है, राजगुरु और सुखदेव। इन विच ऑफ द फॉलोइंग सिटीज इज इंटरनेशनल एडवांस रिसर्च सेंटर फॉर पावर मेटलर्जी एंड न्यू मटेरियल्स ARCI लोकेटेड? ठीक है, ये कहां पर लोकेटेड है? ये है हैदराबाद में। कहां पर है ये? हैदराबाद में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ द फर्स्ट सुपर कंप्यूटर दैट इंडिया बिल्ट। भारत द्वारा निर्मित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? यह है परम 8000। क्या है? परम 8000। ओके, नेक्स्ट, हु राइट द बृहद संहिता, अ कलेक्शन ऑफ साइंटिफिक इंफॉर्मेशन ऑन डाइवर्स सब्जेक्ट। ब्रह्म संहिता जो विभिन्न विषयों पर लिखी गई वैज्ञानिक सूचनाओं का संकलन है, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है वराह मीर। ठीक है, वराह मीर ने लिखी है ये किताब। चलिए, विच ऑफ दीज स्टेट्स हैज द लार्जेस्ट एरिया ऑफ फॉरेस्ट कवर। ठीक है, इनमें से कौन सा राज्य वनों में सबसे बड़े क्षेत्र को घेरता है? किसको घेरता है भाई? कौन सा राज्य है ये? ये है मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जंगल है। ठीक है, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट रिजर्व जो है वो मध्य प्रदेश में ही है। ओके, नेक्स्ट, हु वाज द फर्स्ट वुमन प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली। संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ये थी भाई जे जय ललिता। जे जय ललिता। ओके, विच ऑफ द फॉलोइंग बुक वॉज रिटन बाय सुनील गावस्कर। ठीक है, सुनील गावस्कर ने निम्न में से कौन सी किताब लिखी है? सुनील गावस्कर ने लिखी है सनी डेज। कौन सी बुक लिखी है इन्होंने? सनी डेज। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
हु इज नोन एज द फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया, ठीक है, किसे फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया कहा जाता है, किसे कहा जाता है भाई, ये कहा जाता है मिल्खा सिंह को। किसको कहा जाता है, मिल्खा सिंह को। इन पर एक मूवी भी आ चुकी है, ठीक है, बहुत इजीली याद रहेगा, ठीक है। फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया किसे कहते हैं, मिल्खा सिंह को। विच ऑफ द फॉलोइंग फूड क्रॉप्स इज द हाईएस्ट इन प्रोटीन कंटेंट, निम्नलिखित खाद्य फसलों में से किसमें प्रोटीन सामग्री की मात्रा सबसे अधिक होती है, किसमें होती है ये होती है सोयाबीन में, ठीक है, ये होती है सोयाबीन में। ओके, बाय व्हाट नेम इज द आयरिश लेडी मार्गरेट एलिजाबेथ अ डिसिपल ऑफ स्वामी विवेकानंदा, बेटर नोन एज, जो लेडी आयरिश लेडी मार्गरेट एलिजाबेथ हैं, इनको और किस नाम से जाना जाता है, जो कि किसकी शिष्य थी, स्वामी विवेकानंद की, ठीक है। इनको बहुत पॉपुलर नेम से जाना जाता है, वो है सिस्टर निवेदिता, ठीक है, सिस्टर निवेदिता के नाम से इनको जाना जाता है। ओके, नीति आयोग सेटअप इन 2015 इज द सक्सेसर ऑफ, ये किसका सक्सेसर है, ये है द प्लानिंग कमीशन। ओके, नेक्स्ट, व्हाट इज द एक्सपेंडेड वर्जन ऑफ द एब्रिविएशन IATA, ठीक है, तो क्या होगा इसका फुल फॉर्म भाई, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन। ओके, नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग इंडियंस इज नॉट अ मैग्सेसे अवार्ड विनर, ठीक है, निम्न भारतीयों में से कौन मैग्सेसे पुरस्कार के विजेता नहीं है, ठीक है, तो भाई किरण बेदी को मिला हुआ है, अरविंद केजरीवाल को भी मिला हुआ है, बेजवाड़ा विल्सन को भी मिला हुआ है, किसको नहीं मिला हुआ है, श्री श्री रविशंकर को, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीजेस प्राइमरीली ड्यू टू इंक्रीज इन द लेवल ऑफ विच गैस इन द एटमॉस्फेयर, ठीक है, भाई किस गैस के कारण ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज होती है, ये होती है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, किसके कारण, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। ओके, CO2 गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हु वॉज द फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, हु वॉज द फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, कौन थी भाई, ये सब लोग जानते हैं, एनी बेसेंट, ठीक है, एनी बेसेंट जो थी फर्स्ट प्रेसिडेंट थी किसकी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वुमेन प्रेसिडेंट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इन विच स्टेट द भिलाई स्टील प्लांट लोकेटेड, ठीक है, जो भिलाई स्टील प्लांट है वो किस स्टेट में लोकेटेड है, कहां पर है वो है छत्तीसगढ़ में, कहां पर है, छत्तीसगढ़ में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, विच स्टेट इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सैफरन इन इंडिया, ठीक है, भारत का वो कौन सा एकमात्र राज्य है जो केसर का उत्पादन करता है, वो है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में केसर होता है भारत के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, हु रोट द बुक द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ठीक है, पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है, बहुत फेमस है ये बुक, ये लिखी गई है पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है ये बुक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए, विथ विच म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डू यू एसोसिएट द नेम ऑफ पंडित रविशंकर, आप किस वाद्य यंत्र से पंडित रविशंकर का नाम जोड़ते हैं, भाई पंडित रविशंकर जब भी नाम आए बस आपको आपके दिमाग में आ जाना चाहिए सितार, ठीक है, सितार, ठीक है, ये सितार प्ले करते हैं। ओके, चलिए, तो फ्रेंड्स ये कुछ क्वेश्चंस थे, लगभग 25 क्वेश्चंस थे आज के सेशन में, जो कि मैंने आज आपको एक्सप्लेन कर दिए। आप इनके आंसर्स को याद रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से हैं जो रिपीट होते रहते हैं और फ्यूचर एग्जाम्स में भी आ सकते हैं, ठीक है, ये बहुत जेन्युइन क्वेश्चन है जो हमें याद रहने चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही फर्दर क्वेश्चंस के लिए, फर्दर स्टडी मटेरियल के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको प्लीज़ लाइक कीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि हम ऐसे बहुत सारे वीडियो आपको प्रोवाइड करा सकें। ओके, थैंक यू वेरी मच, हम ज़रूर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय, टेक केयर।